हमारी? अरे ढक्कन। कब? रवि सरगुन की शादी। नाचना बंद करो तुम, उनके सवालों का जवाब दो। हाँ तो मैं ये कहना चाहूंगा कि कंग्रेचुलेशंस, थैंक यू नच बलिए कि आप लोगों ने इतने प्यारे से जोड़े को मिलाया। एंड प्लीज, हम अभी बच्चे हैं, ये मत सोचिएगा कि हमें आप अगले साल शादी करवा देंगे, कृपया करके हमें थोड़ा सा टाइम है, मम्मा पापा को भी थोड़ा सा टाइम है समझने में कि मतलब अभी थोड़े साल बाकी हैं, प्लीज। हाँ, अगर हम दोनों ने एक दूसरे को अपने करियर में इतनी जल्दी पसंद कर लिया, इसका मतलब ये नहीं कि हम शादी पे जल्दी कर लेंगे। ये आपका अगला सवाल है, हम पहले से, ये आपका अगला सवाल है, हम इसका जवाब पहले से दे रहे बिना आपके पूछे। करेक्ट, क्योंकि हमें पता है कि आपका अगला सवाल ये होने वाला है, रवि सरगुन की होगी तो अब आपकी तो होनी ही है ना। हम टिप्स रवि सरगुन को बोलेंगे कि तू जितनी लड़का टाइप है तू वैसी रहना, और रवि को बोलूंगी कि रवि तू जैसे इसको सरगुन लड़की टाइप है तू वैसे ही लड़की टाइप रहना, तो जिस तरह से सरगुन को संभाल के रखना वैसे ही संभाल के रखना। cuz actually उसको कोई नहीं संभाल सकता है ना, सिवाय रवि के, सिवाय रवि के कोई नहीं, सरगुन को रवि के अलावा और कोई नहीं संभाल सकता। हां, ढड़ंग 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 ढड़ंग, ब्रेकिंग न्यूज़, सरगुन को रवि के अलावा कोई नहीं संभाल सकता। शूम। हमारे ऐशविक फैंस के लिए तहे दिल से अगेन एंड अगेन मैं जितनी बार भी आप लोगों से बातें करता हूँ, जितनी बार भी आप लोगों के लिए बातें करता हूँ, आप लोगों को थैंक यू ना कहूँ तो मेरा दिन पूरा नहीं होता। वी लव यू अलॉट, थैंक यू सो मच कि आप लोग हमें इतना ज़्यादा प्यार कर रहे हैं। और मैं एक चीज़ एडमिट करना चाहता हूँ, आई विल बी वेरी वेरी ऑनेस्ट विथ यू इन फ्रंट ऑफ एवरीबॉडी, कि आई थिंक नच बलिए आने के बाद और हमारे लोगों के इतना सारा प्यार मिलने के बाद हमें एटलीस्ट मुझे कम से कम ये रियलाइज़ हो गया कि हम लोग एक दूसरे के लिए कितने ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। सो मैं अपने सारे के सारे ऐशविक फैंस को कहूँगा थैंक यू वेरी मच, क्योंकि आई थिंक कहीं ना कहीं हम दोनों का जो प्यार है वो थोड़ा सा और स्ट्रॉन्ग हो गया, और वो आप लोगों की वजह से, हमारा so हम उनकी बात नहीं हमारा। हाँ एक्चुअली, और जब से हम दोनों एक दूसरे को फोड़ा है तब से आई थिंक थोड़ा ज़्यादा ही हो गया। सो वी लव यू ऑल एंड थैंक यू सो मच। थैंक यू।